नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल डीकेजी न्यूज़ में। तो दोस्तों, आज के हम वीडियो में अगर आपकी भी घुटनों से कट कट की आवाज़ आती है तो आज के हम वीडियो में आपको 5 ऐसे तरीके बताएंगे जिससे आपकी समस्या दूर तो होगी ही, साथ ही आप बिना दर्द के दौड़ने भी लगेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। घुटने की दिक्कतों के कारण व्यक्ति को ठीक तरह से चलने फिरने में दिक्कत होने लगती है, चाहे उम्र ज़्यादा हो या कम। यह परेशानी किसी को भी हो सकती है। इसकी एक बड़ी वजह खान पान में पोषण तत्वों की कमी हो सकती है। इसके अलावा गलत पोषण में बैठना या किसी तरह की चोट भी दर्द की वजह हो सकती है। ऐसे में कई बार घुटनों में सिर्फ दर्द ही नहीं होता बल्कि कट कट की आवाज़ भी आने लगती है। ऐसे में अगर आप भी इसी दिक्कत से जूझ रहे हैं तो हम आपको एक ऐसे नुस्खे के बारे में बताएंगे जिससे आपकी समस्या दूर हो जाएगी। तो अगर आपके भी घुटनों से कट कट की आवाज़ आती है तो आपकी भी ये समस्या हम दूर कर सकते हैं। तो पहले हम आपको बताते हैं कि घुटनों में कट कट की आवाज़ आए तो आप लोगों को क्या करना चाहिए। पहला, कैल्शियम की कमी से घुटनों में कट कट की आवाज़ आ सकती है। ऐसे में इस कमी को पूरा करने के लिए तिल के लड्डू या रागी की रोटी खाएं। सूजन की वजह से भी ऐसा हो रहा है तो अदरक का सेवन फायदेमंद साबित होता है। अदरक के अलावा लहसुन भी खाया जा सकता है। पैरों में कमज़ोरी लगती है और सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने में मुश्किल आती है तो मूंग की दाल और अखरोट खाना शुरू करें। घुटनों में कैटिलेज की दिक्कत है तो सोयाबीन की बड़ी और ओट्स भी खा सकते हैं। रोज़ाना 20 मिनट उल्टा चलने पर घुटनों में आ रही कट कट की आवाज़ दूर हो सकती है। डॉक्टर का कहना है इन नुस्खों को आजमाने पर 4 हफ्ते में घुटनों की दिक्कतें दूर हो जाएगी। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आप घुटनों का दर्द कैसे दूर कर सकते हैं। घुटनों के दर्द को कम करने के लिए हल्दी वाला दूध पिया जा सकता है। यह दूध दर्द को जड़ से खींच लेता है। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं घर पर बने लेप के बारे में। औषधीय गुणों से भरपूर हल्दी का लेप बनाकर लगाने पर भी घुटनों के दर्द की दिक्कत दूर हो सकती है। तो चलिए अब बताते हैं हम आपको कि आपको किस तेल से अपने घुटनों की मालिश करनी चाहिए। सरसों के तेल में लहसुन की कलियां डालकर उबाल लें और इस तेल से घुटने की मालिश करें। यह तेल घुटनों की तकलीफ को कम करने में असरदार होता है। ठंडी या गर्म सिकाई से भी घुटनों का दर्द कम हो सकता है। इससे घुटनों को आराम मिलता है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तो हमारे चैनल डीकेजी न्यूज़ के साथ बने रहे।